मम्मी कब है? अच्छा फिर दू जने देख ही आई हूँ। दीदी कब तक ऐसे यही तैयार इतना भारी भारी? चल कोनो बात नहीं दीदी, रच के बाहर में बैठी हैं, यहाँ बैठ जात जाती तो उठती ना है। अच्छा रिश्तेदारी में कहीं कोनो बात ना है बैठे आप और तैयार हुई। ठीक है दीदी, जैसे नहीं हमें कोनो दिक्कत ना है बैठे, जैसे ना आप बोलें। आहित कहाँ तू? क्या हुआ बेटा? नहीं बेटा अपना फोन नहीं दे सकते हैं, आपके भैया बहुत चिल्लाते हैं, बोलते बच्चों को फोन नहीं दिया जाता है। अच्छा। नहीं बेटा सॉरी, अभी वो आ जाएंगे तब मुझे डांटेंगे बेटा, आपको कोई नहीं डांटेगा। अच्छा हाँ बेटा अभी नहीं दे पाएंगे। चांद डाल के हाँ बोल मम्मी, हम दीदी साड़ी दिखा देते। दीदी है हमारे मम्मी हमें साड़ी दे रहे हैं, बहुत मार फेवरेट साड़ी है दीदी। हाई का ब्लाउज सिलवा ले, लेकिन अगर आपको पसंद हो तो आप ले ले। अच्छा आप एक न लेबू, चला कोनो बात ना दीदी। दीदी हे ले ले नहीं, एक हमारे पापा हमें दे रहे हैं ना। बहुत उनका शौक रहे कि ससुरे जाए थी